वनडे फ्री ईएनटी कैंप मलकपेट म्यूनिसिपल कॉलोनी गंज रिलायंस डिजिटल शॉप के अगबी हिस्से में मौजूद उमेर ईएनटी हेड एंड नेक क्लिनिक के जिम्मेदारान की जानिब से आवाम की सहूलत के लिए बतारीख 1 दिसंबर बरोज़ इतवार को एक रोज़ा मुफ्त ईएनटी चेकअप कैंप का शानदार पैमाने पर एहतमाम किया जा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर हियरिंग टेस्ट भी मुफ्त किया जाएगा। डॉक्टर हुमा नरगिस फातिमा ईएनटी सर्जन की मौजूदगी में तमाम बेहतरीन ईएनटी डॉक्टर्स की खिदमात भी यहाँ पर आवाम को दस्तयाब रहेगी। मज़ीद यहाँ पर तमाम लैब टेस्ट और मेडिसिन पर 50% का भारी डिस्काउंट भी फराहम किया जा रहा है, जबकि तमाम चेकअप्स फ्री रहेंगे। आवाम से गुजारिश की जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में इस सुनहरे मौके से इस्तेफ़ादा हासिल करें। मज़ीद तफसीलात के लिए या फिर अपने अपॉइंटमेंट्स बुक करवाने के लिए दिए गए इस नंबर पर रब्ता किया जा सकता है। फ़ोन नंबर है 7674073815। आप तमाम की सहूलत के लिए नंबर दोबारा से दोहराऊँगी 7674073815। पेश है नुमाइंदा रिपोर्टर शेख जाहिद की एशियन टीवी न्यूज़ चैनल के लिए यह खुसूसी रिपोर्ट। खाने के शौकीन अवाम के लिए पिस्ता होम रैप्स पेश कर रही हैं आपके अपने करीबी इलाके में लजीज जायकेदार कई सारी चीज़ें, जिसमें रैप्स, बर्गर्स, प्लेटर्स एंड सैलड्स, फ्राइज, नगेट्स, ब्रोस्टेड चिकन्स और दिगर कई सारे बेहतरीन अशिया दस्तियाब रहेंगे। मज़ीद तफसीलात के लिए दिए गए इस नंबर पर रब्ता करें। फ़ोन नंबर है 9030708600 या फिर सीधे चले आए फूलबाग गुलशन इकबाल कॉलोनी बिसाइड मस्जिद हस्सा।